जहां जहां अन्याय के खिलाफ लड़ाई लड़ी जा रही हो या फिर जहां भी सामाजिक न्याय के लिए संघर्ष चल रहा हो या फिर कोई भी समाज उसके ऊपर हो रहे शोषण के विरुद्ध अपने हक अधिकारों के लिए अगर कोई समाज लड़ रहा है तो मुझे लगता है आज भी उस सारे शोषित वंचित समाज के उत्थान के लिए डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर उनके विचारों के माध्यम से उनके साथ आज भी मिसाल बनकर खड़े रह रहे हैं तो इसका प्रत्यय मैंने भारत में नहीं बल्कि भारत से हजारों किलोमीटर दूर हंगेरी देश के मिशकोल शहर में देखा है डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर विचार संघर्षा प्रेरणा साता समुद्रापार असलेल्या हंगेरी देशातील मिश्कोल शहरापर्यंत पोहोचली भारतात दलित समूहाच्या सामाजिक न्यायासाठी त्यांनी केलेले काम हंगेरी देशातील रोमा समुदायाच्या संघर्षाला दिशा देत आहे आज आप ये स्टॅच्यू देख रहे है, ये स्टॅच्यू डॉक्टर आंबेडकर स्कूल मिश्कोल के सामने ये स्टॅच्यू लगाया गया है तो ये डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर के विचारो से प्रेरित होकर यहा पर जो इस सेंट्रल यूरोप या फिर ईस्टर्न यूरोप में जो रोमा समुदाय है जो यहाँ का शोषित वंचित समुदाय है उसके लिए उनको शिक्षा के मुख्य प्रवाह में लाने के लिए डॉक्टर आंबेडकर के नाम से यहाँ पर स्कूल चलाया जाता है रोमा समुदाय यूरोप मध्य अस्पृश्य मन जाते भारत दलित समुदाय मिलत रोमा समुदाय यूरोप मध्य मिलते हंगेरी मध्ये अस्पृश्य म्हणून गणला गेलेला रोमा समुदाय नक्की कोण आहे या समाजाची सामाजिक स्थिती काय आहे चला जाणून घेऊयात जब हम भारत की बात करते भारत की व्यवस्था की बात करते तो भारत की जाति व्यवस्था में समाज ये वर्ण व्यवस्था में विभाजित किया गया देखते पर उस वर्ण व्यवस्था का भी ये दलित समाज भाग नहीं है उसको आउटकास्ट किया गया उसको हम आउटकास्ट कहते हैं तो जिस तरह भारत की दलित समुदाय की परिस्थिति है उसी तरह अगर हम ये सेंट्रल यूरोप की अगर बात करते ईस्टर्न यूरोप की बात करते थे उस समाज का ये एक रोमा समुदाय है जिसको यूरोप का अछूत भी कहा जाता है तो अगर हम इस समाज के मानवाधिकारों की बात करेंगे मानवाधिकारों की पूर्तता की अगर बात करेंगे तो ये समुदाय आज भी सारे मानवाधिकारों से यह समुदाय वंचित है अगर हम स्वास्थ्य के बारे में बात करेंगे इनके शिक्षा के बारे में बात करेंगे या फिर कोई भी मूलभूत ये समाज उनसे वंचित है ये आज भी समाज मुख्य समाज से दूर गांव में तो मतलब जुगियों में रहता है स्लम्स में रहता है इनकी इनके पास रहने के लिए अच्छे घर भी नहीं है तो ऐसी परिस्थितियों में ये आज आ, समाज यहाँ पर आ, जी रहा है जो और जिसके लिए बाबा साहब आम्बेडकर का संघर्ष रहा है दलितों के लिए जो संघर्ष जो डिग्निटी हम सम्मान सन्मानपूर्वक जीवन जीने का जिसे हम अधिकार तो उस अधिकार कहते तो मुख्य से भी ये समाज से वंचित है युरोपातील रोमा आणि भारतीय दलित समुदाय यांचा एकमेकांशी काहीही सहसंबंध आहे का याबाबत जागतिक स्तरावर काही संशोधन झाली आहेत या संशोधनांमधून रोमा समुदाय आणि भारतीय दलित हे एकाच वंशाचे असल्याचा दावा केला गेला आहे कहता हूँ कि मैं इनकी तुलना दलित समाज से करता हूँ तो वाकई में इस समाज का भारत के दलित समाज से कुछ नाता रहा है कई साइंटिस्ट और हिस्टोरियंस के मुताबिक ऐसे कहा जाता है कि ये जो रोमा समुदाय है ये भारत का दलित समाज ही है जो पंद्रह से चौदह साल पहले भारत से यूरोप में माइग्रेट हो गया तो अगर हम एक स्टडी देखते हैं टाटू यूनिवर्सिटी स्टोनिया और मोलिकुलर बायोलॉजी पर रिसर्च करने वाली हैदराबाद की एक संस्था है और यूनिवर्सिटी ऑफ बर्न जो स्विट्जरलैंड में उनका एक रिसर्च कह, कहता है कि दलित समाज का जो एनसिस्टर्स है उनके जो पूर्वज है और रोमा समाज के जो एनसिस्टर्स इनके जो पूर्वज है वो एक ही है मतलब ये जो रोमा समाज है ये भारत का दलित समाज ही है अगर हम बात करते हैं संस्कृत भाषा की अगर संस्कृत भाषा में अगर हम देखते हैं तो डोमा इस शब्द का अर्थ होता है दलित या दलित समाज का कोई आदमी तो ऐसे कहा जाता है कि ये जो कोई डोमा समाज जो भारत से यूरोप आया तो ये डोमा शब्द का अपभ्रंश होकर इसे रोमा कहा गया तो फिर ऐसा इस समाज का इतिहास है और इसका ताल्लुक भारत के दलित समाज से रोमा समाजाच्या प्रगतीसाठी हंगेरीचे माजी खासदार टिबोर डेरडाक आणि रोमा समाजाचे यानोस ओरसोस यांनी शाळा सुरू केली पॅरिस प्रवासादरम्यान बाबासाहेबांचे पुस्तक त्यांच्या हाती लागले रोमा समाज करत असलेला संघर्ष आणि डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी भारतात दलितांसाठी केलेला संघर्ष सारखाच असल्याचे त्यांच्या लक्षात आले and he visit us in that time we were in southwest of hungary okay. we ran same school like this mm -hmm. and uh, he realized our job is uh, similar like uh, the Rathna movement have mm -hmm. in uh, India, you know, and he invited us to visit uh, the Rit movement in uh, Maharashtra state mm -hmm. in India. And uh, we went in Nagpur in 2006, and good. in that time was the first time when I mm -hmm. went to India and it Was really uh, great for me to see a lot of talented people who are uh, working in many many um, projects, which is uh, around uh, education, you know. And in that time, I start to have uh, more and more knowledge about uh, Dr. Ambedkar um, movement, mm -hmm. what he uh, had. And uh, we spent uh, six weeks in India the uh, first time and we went in many places. We visited a lot of uh, boys hostels, girls hostels, kindergarten and uh, schools. Mm. And in that time we, we decided we would like to have uh, we would like to join in this kind of movement. Dr. Baba Sahib Ambedkaransa sangharsha त्यांच्या लढ्याचे स्वरूप समजून घेतल्यास रोमा समाजावरील अस्पृश्यतेचा डाग संपुष्टात येईल बाबासाहेबांच्या संघर्षातून आत्मसन्मान मिळवण्यासाठी त्यांच्या संघर्षाला बळ मिळेल म्हणून त्यांनी या शाळेला डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचे नाव दिले And um, for us, Doctor Robert Lambertkar was a good example, you know, mm -hmm. because we need examples, of course. And uh, uh, he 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 start he, we, we start to mm -hmm. uh, show for our pupils mm -hmm. as a hero, you know, because uh, everybody can understand what is mean okay. to be in a pressed, level, mm -hmm. you know. And if we have enough heroes, mm -hmm. we can have more opportunity to uh, have better and better steps exactly, from the exactly. uh, uh, bottom, you know. Mm -hmm. And uh, when we came back mm -hmm. from India, we uh, we start to create our network, which is Jai mm -hmm. network. Yeah. And in that time we decided we would like to have a school because without education we cannot be uh, successful, you know. And in uh, 2007 we found our Dr. Ambedkar High School. In, uh, this area. You know? This is the story of our school. सामाजिक आर्थिक दृष्ट्या मागासलेल्या रोमा समाजाला मुख्य प्रवाहात आणण्यासाठी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या नावाची ही शाळा येथील रोम समुदायाला प्रेरणा देत आहे तो ये जो समाज जो सामाजिक आर्थिक रूप से पिछडा है तो उसको शिक्षा के प्रवाह के माध्यम से उनकी उन, उनका उत्थान करने के लिए ये स्कूल एक बहुत ही बड़ा काम यहाँ पर कर रहा है तो इसके पीछे भी एक कहानी रही है तो टिबोर और यानोस इन दोनों ने मिलकर इस, इस स्कूल का निर्माण किया है जो टिबोर है वो यहाँ के सांसद रहे हैं इस यूरोपियन पार्लियामेंट के वो सांसद रहे हैं उसके बाद उन्होंने अपना पूरा जीवन इस समाज के लिए इस शिक्षा के माध्यम से उनका उत्थान करने के लिए दिया है और जो यानोस है वो रोमा समाज के एक लीडर है तो जब वो पेरिस जा रहे थे तब उन्होंने बाबा साहब की एक किताब पढ़ी जिनको वहां से उनको बाबा साहब आम्बेडकर के बारे में पता चला जब उन्होंने देखा कि भारत में दलित समाज की परिस्थिति कैसी है दलित समाज के अधिकारों को कैसे नकारा गया भारत की सामाजिक व्यवस्था क्या है उसमें और दलित समाज का स्थान क्या है ये सारी चीजें उन्होंने पढ़ाई की उसके बारे में अध्ययन किया और जब इन्होंने देखा कि दलित समाज के उत्थान के लिए शिक्षा का कितना बड़ा महत्व रहा है और दलित समाज के उत्थान के लिए बाबा साहब आम्बेडकर का कितना बड़ा महत्व रहा है ये इन्होंने पढ़ा और ये किताब पढ़ने के बाद वो भारत आए और भारत के कई अम्बेडकरी मूमेंट से वहाँ आ, वो मिले आ, उनके साथ बातचीत की बाबा साहब अम्बेडकर को और उन्होंने समझने का प्रयास किया और उसके साथ साथ जो दलित युवा भी थे जो दलित शिक्षित युवा भी थे उनको भी देखा कई स्कूलों में उन्होंने भेंट दी और जाकर उन्होंने ये सारा आम्बेडकरी मूवमेंट को बाबा साहब अंबेडकर के विचार को उन्होंने समझा और उस विचारों से प्रेरित होकर उन्होंने हंगेरी देश में उनको जो उनकी जो स्कूल थी उसको बाबा साहब अंबेडकर का नाम लिया और आज वो बाबा साहब अंबेडकर का विचार इस समाज तक पहुंचाने का वो काम कर रहे हैं मैंने कई किताबें यहाँ पर देखी जिसमें जिस वो हंगेरियन भाषा में इस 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 किताब को उन्होंने ट्रांसलेट किया और बाबा साहब का विचार उन तक पहुंचा रहे बल्कि सिर्फ बाबा साहब का विचार ही नहीं तो भारत की जाति व्यवस्था क्या है शोषण की व्यवस्था कैसी होती है और उसके खिलाफ दलितों ने कैसे आवाज उठाई ये सारी चीजें एक बहुत ही सुंदर आ, किताब उन्होंने तैयार की है जिसमें मुख्य पृष्ठ पर बाबा साहब और रमाई का एक सुंदर फोटो उन्होंने लगाया तो ये सारी चीजें प्रेरित होकर आज वो यहाँ के बच्चों को पढ़ा रहे केवल शिक्षण नहीं तो यह शात विद्यार्थी डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर विचार देख कर स्कूल ये, ये इनके झुग्गियों में आठ आठ आठवीं कक्षा तक स्कूल्स होती है जहाँ पर ना अच्छी तरह से पढ़ाया जाता है ना जहाँ पर ना टीचर्स जाते हैं तो यहाँ पर जब नौवीं कक्षा अच्छा में बच्चा आता है तो उनको एडिशन सब्सट्रैक्शन मल्टीप्लीकेशन से इनको सिखाना पड़ता है और वो मतलब फाउंडेशन से इन पर काम करना पड़ता है तो ये बहुत बड़ा काम या समाज के उत्थान के लिए यह कर रहे हैं और बारहवीं तक यहाँ पर पढ़ाते हैं और उसके बाद यूनिवर्सिटीज में जाने के लिए भी इस इन इन स्टूडेंट्स को यहाँ पर मदद की जाती है तो इस एक अच्छे आ, स्कूल में आ, बाबा साहब का जहाँ पर विचार रुझाया जा रहा है ऐसे स्कूल में मैं आया हूँ जहाँ पर मैं एक दिन ठहरा हूँ उनके डॉर्मेटरी में भी मैं रुका हूँ हर तरह बाबा साहब की तस्वीर हर तरह बाबा साहब का विचार लगाया गया है उनका कहना है कि इस समाज के लिए भी बाबा साहब अम्बेडकर जैसा एक आइकॉन चाहिए जो इस समाज को आगे ले जा सकेगा तो आ, मुझे लगता है कि एक अम्बेडकरी मूवमेंट की भी एक जिम्मेदारी है कि जो बाबा साहब का विचार देश पुरे विश्व में लेकर जा रहे तो उनको भी हम कुछ तरह से इनको अगर सहयोग कर सकेंगे तो मुझे लगता है बहुत ही बड़ी बात होगी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचे विचार केवळ भारतातच नाही तर जागतिक स्तरावरील वंचित समूहांना अन्यायाविरुद्ध लढण्यासाठी प्रेरणा देत आहेत जग बदलाची प्रेरणा देणारे बाबासाहेबांचे हे कर्तृत्व प्रत्येक भारतीयासाठी एक अभिमानास्पद बाब आहे